हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्टोरी विद पुलक। तो दोस्तों, आज हम जो कहानी आपको सुनाने जा रहे हैं, कहानी का शीर्षक है नीच प्रवृत्ति से मित्रता। एक हमारी हिंदी में कहावत है, ओछे की प्रीति बालू की भीति। मीन्स एक तो दुष्ट व्यक्ति से अगर आप मित्रता करते हैं तो वो बालू की भीत मीन्स बालू के दीवार की तरह ढह जाती है। तो मित्रता सदा गुणवान व्यक्ति से करनी चाहिए। ये कहानी इसी बात पे आधारित है। तो चलिए देर न करते हुए हम कहानी की शुरुआत करते हैं। प्राचीन भारत में कई बार लोग पक्षियों को आवागमन के लिए घर के आसपास दानों से भरकर टोकरियां लटका दिया करते थे। राजा के कोषाध्यक्ष के रसोइयों ने भी ऐसा कर रखा था। उन्हीं टोकरियों में से एक में एक कबूतर ने डेरा जमा रखा था, जो रात भर तो उसमें रहता और प्रातःकाल होते ही भ्रमण के लिए निकल जाता, घूमने चला जाता था। फिर शाम ढलते ही वापस अपनी टोकरी में लौट आता था। एक दिन एक कौवा भी वहां के रसोई घर से मांस आदि पकने की आती सुगंध से आकर्षित हो कबूतर की टोकरी में आ बैठा और बहुत ही प्रेम पूर्वक वार्तालाप करने लगा। कौवा और कबूतर बहुत ही प्रेम से बातचीत करने लगे। तो कौवे की चिकनी चुपड़ी बातों में आकर कबूतर ने उसे आतिथ्य प्रदान किया, किंतु यह चेतावनी भी दी कि रसोई घर से उसे कुछ भी नहीं चुराना चाहिए। रसोइयों ने जब दोनों पक्षियों को साथ साथ देखा तो तत्काल कौवे के लिए भी एक टोकरी कबूतर की टोकरी के पास लटका दी, यह सोचते हुए कि ऐसा करने से दोनों मित्रों को बातचीत करते रहने के और भी अच्छे अवसर मिलेंगे। दूसरे दिन कबूतर जब तड़के ही उड़कर दूर निकल गया तो कौवा अपने वास स्थान पर दुबका रहा। उस दिन रसोइयों ने मछली पकाना आरंभ किया था। पकती हुई मछली की सुगंध से कौवे के मुख में पानी भर आया। समय समय पर वह टोकरी से सर बाहर निकालता और मांस चुराने का मौका तलाशता। एक बार उसने जब देखा कि रसोई घर के रसोइये थोड़ी देर के लिए किसी काम के लिए बाहर निकले हुए थे, तब वह उड़ता हुआ नीचे आया और पकते हुए मांस के एक बड़े टुकड़े पर चोंच मार दी, जिससे हांडे के ऊपर रखा कलछुल नीचे गिर गया। कलछुल एक तरह का रसोई घर में प्रयुक्त होने वाला बर्तन है, जिससे हम चीज़ों को पकाते हैं, भूनते हैं, चलाते हैं, उससे चीज़ों को निकालते हैं। कहने का सेंस कि उससे हम खाने को सर्व करते हैं और पकाते समय भी उसका इस्तेमाल किया जाता है। गिरे कलछुल की आवाज़ सुनकर एक रसोइया दौड़ता हुआ भीतर आया और कौवे की चोरी पकड़ ली। उसने तत्काल रसोई घर का द्वार बंद कर कौवे को धर दबोचा और बड़ी बेरहमी से उसके पंखों को नोच उसे मिर्च मसालों में लपेटकर बाहर फेंक दिया। उसने बहुत ही निर्मम तरीके से उसकी हत्या कर दी, क्योंकि थोड़ी ही देर में कौवे के प्राण पखेरु उड़ गए। शाम को कबूतर जब अपने निवास स्थान पर लौटा तो उसने कौवे के पंख और मृतदेह को बाहर फेंका हुआ पाया। उसने तत्काल समझ लिया कि कौवा अपने लोभ का शिकार हो चुका है। कबूतर चूंकि एक समझदार और दूरदर्शी पक्षी होते हैं, वह तत्काल उस स्थान को छोड़ दूसरे स्थान को प्रस्थान कर गया, क्योंकि हर कोई अपने साथियों की मूर्खता के दंड का भागी हो सकता है। चूंकि कबूतर को यह ज्ञात था कि ऐसा हो सकता है कि रसोइये क्रोध में आकर कबूतर के साथ भी कुछ अपयश न कर बैठे, कुछ गलत न कर बैठे,
उसे भी कहीं अपने प्राणों से हाथ न धोना पड़ जाए। इस वजह से उसने ऐसा किया और उस जगह को छोड़कर दूसरी जगह पे वो प्रस्थान कर गया। तो इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि नीच प्रकृति का स्वभाव जानने के बाद भी जो लोग उसकी निकटता प्राप्त करते हैं वे अपयश के भागी बनते हैं। इसलिए दुष्ट प्रवृत्ति के व्यक्ति से हमें मित्रता नहीं करनी चाहिए, और अगर हमें उसके बारे में ज्ञात नहीं है और हमने उससे मित्रता कर ली है तो हमें पता जब चल जाए तो हमें उससे दूरी बनाकर रहने में ही भलाई है, दूरी बनाकर रहना ही उचित है। तो कहानी को हम यहीं पे समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर से एक नई कहानी को लेकर। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।